सो गाइज आज मैं हिमाचल में बारोग में, ये सोलन के पास पड़ता है, यहाँ पर शिवडांग मंदिर में घूमने आया हूँ। यहाँ पर एक पत्थर है जहाँ पर बहुत चमत्कार होता है। उस पत्थर को बजाते हैं तो डमरू बजता है। वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, आप देखना। और आप हिमाचल आओ तो यहाँ ज़रूर आना घूमने। ये शिव जी का मंदिर है, गुफा है छोटी सी, और यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है आकर। अभी मैं दिखाता हूँ आप सबको। यहाँ पर ये ऊपर की साइड में पत्थर है, अभी आपको नहीं दिखेगा, मैं दिखाता हूँ आपको। देखते रहना गाइज, बहुत बहुत ही अमेजिंग है। मतलब यहाँ पर ना चमत्कार है, अलग ही चमत्कार है। ये देखिए, दिखाता हूँ मैं आपको। रुकिए भाई।